हेलो दोस्तों, गुड इवनिंग एक बार फिर से। आई होप सो आपके दोनों टेस्ट काफ़ी अच्छे रहे होंगे। इसलिए अब हम प्रोसीड करते हैं सेटिंग अप के हमारे टेस्ट के लिए, जो कि है स्ट्राइकिंग ऑफ एंड रिस्टोरेशन ऑफ कंपनी एंड एलएलपी। ऑल द बेस्ट वंस अगेन टू ऑल ऑफ यू। मन लगा के आज का लास्ट टेस्ट बहुत अच्छे से कंप्लीट कीजिए।